आज हम बात करेंगे एमरॉक्स जूनियर सिरप के बारे में। यह एक बच्चों के लिए बना कफ इस सिरप को बनाया है। लीफोर्ड कंपनी द्वारा बनाए जाने वाली सिरप है, जिसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, टर्ब्यूटलाइन सल्फेट और ग्वेफेंसिन शामिल हैं। इस दवा के फायदे बेनिफिट्स वे फेड। यह सिरप बच्चों में बलगम वाली खांसी, वेट कॉफ या प्रोडक्टिव कॉफ को बहुत अच्छे से ठीक करने में मदद करता है। बलगम को पतला करके आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है। सांस की नलियों को आराम देता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। छाती में जकड़न, कफ और सर्दी जुकाम से जुड़ी परेशानी में राहत देता है। ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियल अस्थमा या अन्य सांस की बीमारियों में होने वाली खांसी में फायदा पहुंचाता है। बच्चों को आराम मिलता है, वे बेहतर सो पाते हैं और जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं। बीमारी के लक्षण जिनमें यह दवा दी जाती है: बलगम वाली खांसी, खांसते समय बलगम निकलना, छाती में कफ जमा होना या जकड़न, सांस लेने में तकलीफ या घरघराहट, सर्दी जुकाम, नाक बहना और गले में खराश के साथ खांसी, ब्रोंकाइटिस या अस्थमा जैसी सांस की समस्या में होने वाली खांसी। अगर आपके बच्चे में ये लक्षण दिखें, तो डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें। यह जानकारी केवल सामान्य ज्ञान के लिए है। एमरॉक्स जूनियर सिरप एक डॉक्टर द्वारा लिखी जाने वाली दवा है। हर बच्चे की उम्र, वजन और स्थिति अलग होती है, इसलिए बिना डॉक्टर या बाल रोग विशेषज्ञ की सलाह के कभी भी न दें। खुद से दवा शुरू करना या बंद करना खतरनाक हो सकता है। सावधानियां और प्रिकॉशंस: 2 साल से कम उम्र के बच्चों को बिना डॉक्टर की सलाह के न दें। अगर बच्चे को हृदय की बीमारी, थायराइड, मधुमेह, पेट के अल्सर या किसी दवा से एलर्जी है तो जरूर बताएं। साइड इफ़ेक्ट्स जैसे उल्टी, चक्कर, तेज धड़कन, सिर दर्द, मांसपेशियों में ऐंठन या पेट खराब होने पर तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज और अवधि का ही पालन करें। ज्यादा मात्रा में न दें। ठंडी जगह पर बच्चों की पहुंच से दूर रखें। हमेशा याद रखें, डॉक्टर की सलाह सबसे महत्वपूर्ण है। स्वस्थ बच्चा, खुश परिवार।